नेक्स्ट मैंने बच्चों एक इमेज बेस्ड क्वेश्चन पुट किया, मैंने यहां लिखा है फाइंड आउट द नेम ऑफ डिवाइस। देखिए यहां पर भी डिवाइस दिख रहा है, यहां पर भी आपको डिवाइस दिख रहा है। आप सभी फटाफट इस डिवाइस का नाम लिखे बच्चों। आई वॉन्ट टू नो अबाउट दैट। मैं ऑप्शन नहीं पुट करूंगा, यू शुड पुट द नेम ऑफ द डिवाइस, व्हाट इज द पर्पस, व्हाट इज द नेम ऑफ डिवाइस, द डिवाइस विल यूज, व्हाई शुड बी यूज पुटिंग ऑन द एब्डोमेन। तो आपको फटाफट आंसर पुट करना होगा, इस डिवाइस का नाम क्या है। कैन सी एवरीबडी, यू कैन सी एवरीबडी, व्हाट इज द नेम ऑफ द डिवाइस which will use to monitor fetal heart sound, which will use to monitor fetal heart sound। फटाफट आंसर पुट करेगा कि ये कौन सा डिवाइस है बच्चों। ABCD 4 ऑप्शन मैं नहीं दूंगा यहां पर, आपको सीधा नाम लिखना पड़ेगा। कुछ बच्चों ने फीटोस्कोप लिखा है, कुछ डॉपलर लिखा है। आंसर सही पुट करें वरना पनिशमेंट मिलेगा आपको बच्चों। ज्यादा बदमाशी नहीं, फटाफट आंसर पुट करेगा। क्या बात है, शाबाश। ज्यादातर बच्चों ने डॉपलर लिखा है। लगभग 1400 प्लस फ्यूचर नर्सिंग ऑफिसर क्लास को वॉच कर। आई वांट आंसर फ्रॉम एवरीबडी, पुट इट एवरीबडी। बैठ के सब देखना नहीं है, पार्टिसिपेट करना। आई नीड टू बी इंस्ट्रक्ट यू, यू शुड बी पार्टिसिपेट एवरीबडी, वरना गजनी बन के निकलोगे अभी। डॉपलर सबने लिखा, डॉपलर सबने लिखा। लगभग 1450 भी क्रॉस कर रहे हैं। डॉपलर सबने लिखा, सबका आंसर राइट है बच्चों। इसको फीटल डॉपलर मशीन बोलते हैं, फीटल डॉपलर मशीन बोलते हैं। यहां पर 3 से 4 एमसीक्यू मैं आपको पुट कर रहा हूं। ये इमेज बेस्ड क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाता है। पेशेंट को सुपाइन पोजीशन में लिटाया हुआ है और फीटल हार्ट साउंड को मॉनिटर करने के लिए इस डिवाइस का यूज करते हैं। द डिवाइस वी कैन से फीटल डॉपलर मशीन और द डिटेक्ट फीटल हार्ट बीट फॉर प्रीनेटल केयर। एक और क्वेश्चन बनता है बच्चों, एक और क्वेश्चन बनता है कि हम कौन से एज के टाइम बेबी का हार्ट बीट इस डॉपलर से सुन सकते हैं। 10 to 12 वीक। वेरी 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 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फॉर योर कॉम्पिटेटिव एग्जाम पर्पस। कई बार पूछा हुआ क्वेश्चन है कॉम्पिटेटिव एग्जाम के पर्पस से बच्चों। एक और बात आपको बताता हूं, स्टेथोस्कोप से हम 18 to 20 वीक में फीटल हार्ट रेट को सुन सकते हैं। दैट इज ऑल्सो योर कॉम्पिटेटिव एग्जाम एमसीक्यू। दोनों क्वेश्चन एग्जाम में पूछे हुए हैं। आई होप इट विल बी बेनिफिशियल फॉर कमिंग जनरेशन। देखिए स्टेथोस्कोप से हम देखते हैं तो 18 से 20 वीक में देखते हैं। फीटो या वी कैन से फीटल डॉपलर से देखते हैं तो 10 to 12 वीक में देखते हैं बच्चों। इस तरीके के क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं। आई होप ऑल द माय लविंग फ्यूचर नर्सिंग ऑफिसर गेट अंडरस्टैंड। ओके फाइन, विल मूव फर्दर